poverty as a challenge. This chapter deals with one of the most difficult challenges faced by independent India, that is poverty. पॉवर्टी मतलब गरीबी. आज भी लगभग 75% लोग गरीबी रेखा के नीचे रहते हैं. गरीबी की क्या वजह हो सकती है? कई वजह हो सकती है. हो सकता है हालात ने इंसान को गरीब बनाया है. हो सकता है इंसान पहले ही गरीब घर में जन्म लिया हो. हो सकता है किसी अचानक कोई दुर्घटना घटने के वजह से एक अच्छे खासे हंसते खेलते घर का सर्वनाश हो जाता है और वो गरीबी रेखा से नीचे उतर जाते हैं. सो आफ्टर डिस्कसिंग दिस मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम थ्रू एग्जांपल, द चैप्टर डिस्कसेस द वे पॉवर्टी इज सीन इन सोशल साइंसेस, पॉवर्टी ट्रेंड्स इन इंडिया एंड द वर्ल्ड आर इलस्ट्रेटेड थ्रू द कॉन्सेप्ट ऑफ पॉवर्टी लाइन, causes of poverty as well as anti-poverty measures taken by the government are also discussed. The chapter ends with broadening the official concept of poverty into human poverty. In our daily life, we come across many people who we think are poor. They could be landless laborers in villages or people living in crowded jhuggis in cities. They could be daily wage workers at construction sites or child workers in dhabas. They could also be beggars with children in tatters. We see poverty all around us. In fact, every fourth person in India is poor. This means roughly 270 million or 27 crore people in India live in poverty in the year 2011-12. This also means that India has the largest single concentration of the poor in the world. This illustrates the seriousness of the challenge. So, गरीब लोग कहाँ रहते हैं? हो सकता है गरीब लोग गांव में रहते हैं, बेचारा गरीब किसान होगा, या ऐसा भी हो सकता है जो झुग्गी झोपड़ी में जो लोग रहते हैं शहरों में, जो गांव से यहाँ पर सफ़र करके आए हैं वह लोग गरीब हैं, जो कि डेली वर्क पे रोज़ अगर उनको रोज़गार मिला तो खाएंगे, नहीं मिला तो नहीं खाएंगे, ऐसे भी लोग हैं. कुछ लोग बच्चों को ढाबा पर काम करने भेज देते हैं, वह लोग गरीबी रेखा में रहते हैं. लेकिन एक बात तो तय है, पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब लोग अगर कोई रहते हैं, सबसे बड़ी संख्या, तो वह है हमारा देश. तो इस गरीबी की किस प्रकार से हम समस्या को हल कर सकते हैं, आइए इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे. लेट्स डिस्कस अबाउट two typical cases of poverty. The urban case. 33-year-old Ram Saran works as a daily wage labor in a wheat flour mill near Ranchi in Jharkhand. He manages to earn around ₹1,500 a month when he finds employment, which is not often. The money is not enough to sustain his family of six. That includes his wife and four children, aged between 12 years to 6 months. He has to send money home to his old parents who live in a village near Ramgarh. His father, a landless laborer, depends on Ram Saran and his brother
who lives in Hazaribagh for sustenance. Ramsaran lives in a one-room rented house in a crowded basti in the outskirts of the city. It's a temporary shack built of bricks and clay tiles. His wife, Santa Devi, works as a part-time maid in a few houses and manages to earn another ₹100. They manage a meager meal of dal and rice twice a day, but there's never enough for all of them. His elder son works as a helper in a tea shop to supplement the family income and earns another ₹300. With his 10-year-old daughter, takes care of the younger siblings. None of the children go to school. They have only two pairs of hand-me-down clothes each. New ones are bought only when the old clothes become unwearable. Shoes are a luxury. The younger kids are undernourished. They have no access to health care when they fall ill. तो ये कहानी रामशरण नाम के एक व्यक्ति की है जो शहर में नौकरी ढूंढने के लिए अपने गांव से आया है. ये रांची में एक आटे की चक्की में काम करता है और बड़े मुश्किल से 1500 रुपये प्रति महीना वो कमाता है. रामशरण के परिवार में 6 सदस्य है जो उसके साथ रहते हैं, उसकी बीवी और 4 बच्चे जो कि 12 साल से लेकर 6 महीने तक के उम्र के बच्चे हैं. यही नहीं, रामशरण को अपने बूढ़े माता पिता के लिए भी गांव में पैसे भिजवाने पड़ते हैं. इसके माता पिता रामगढ़ नाम के एक गाँव में रहते हैं. इनके पिताजी जो है वह किसी और के खेत पर काम करते हैं. वह रामशरण और उसके भाई जो कि हजारीबाग में रहता है, उन दोनों के ऊपर निर्भर है कि ये पैसा भिजाएंगे तो घर में दाल रोटी आएगी. रामशरण एक झुग्गी झोपड़ी में रहता है. एक कमरे का मकान है उसका. वह भी किराए से लिया हुआ है शहर के बाहर पर. और उसकी वाइफ जो है, उसकी पत्नी जो है, उसका नाम है संता देवी. वह घर घर जाकर भांडे बर्तन मांजती है, झाड़ू पोछा लगाती है और जैसे तैसे 800 रुपये प्रति महीना वह भी कमा लेती है. तो बड़े मुश्किल से उनको दाल चावल, जो दिन में वो केवल 2 बार खाते हैं, बड़े मुश्किल से दाल चावल का उनका बंदोबस्त होता है. रामशरण का जो बड़ा बेटा है वह चाय टपरी पर काम करता है. उसे भी कुछ 300 रुपये के आसपास मिल जाते हैं. उसकी 10 साल की जो बेटी है वह उसके छोटे भाइयों की, भाई बहनों की देखभाल करती है. ये चारों बच्चे जो है स्कूल नहीं जाते. उनके पास बड़े मुश्किल से 2 जोड़ी कपड़े हैं, वह भी फटे पुराने. बड़े भाई के कपड़े छोटे भाई को मिलते हैं, बड़ी बहन के कपड़े छोटी बहन को मिलते हैं. कपड़े वो तब नया ख़रीदते हैं जब उनके कपड़े इतने फट जाते हैं कि वह दोबारा उसे पहन नहीं सकते. जूतों का तो वो ख्वाब भी नहीं देख सकते. जूता मानो उनके लिए एक प्रकार का लग्जरी हो गया. और अगर रामशरण या उसके परिवार में से कोई भी बीमार पड़ता है तो उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वह डॉक्टर के पास अपना इलाज करने के लिए भी जाए. तो ये कहानी शहर की थी. चलो गांव की भी कहानी पढ़ लेते हैं. लखा सिंह बिलोंग्स टू अ स्मॉल विलेज नियर मेरठ इन उत्तर प्रदेश. हिज फैमिली डजंट ओन एनी लैंड, सो दे डू ऑड जॉब्स फॉर द बिग फार्मर्स. वर्क इज एरेटिक एंड सो इज इनकम. एट टाइम्स दे गेट पेड ₹50 फॉर अ हार्ड डेज वर्क, बट ऑफन इट इज in kind, like a few kilograms of wheat or dal or even vegetables for toiling in the farm.
through the day. The family of 8 cannot always manage 2 square meals a day. Lakha lives in Kutch, in a kacha hut on the outskirts of the village. The women of the family spend the day chopping fodder and collecting firewood in the fields. His father, a TB patient, passed away 2 years ago due to lack of medication. His mother now suffers from the same disease and life is slowly ebbing away. Although the village has a primary school, Lakha never went there. He had to start earning when he was 10 years old. New clothes happen once in a few years. Even soap and oil are a luxury for the family. तो ये कहानी लखा की है, लखा सिंह। लखा सिंह एक छोटे से गांव में रहता है, मेरठ में कहीं, जो उत्तर प्रदेश में जो है। और उसके परिवार के पास, उसके फैमिली में कोई ज़मीन वमीन नहीं है, तो वह किसी और के खेत में, बड़े किसान के खेत में काम करते हैं। और ये काम कैसा है, काम है तो मिला, नहीं है तो नहीं मिला। और जब वो दिन भर काम करते हैं तो दिन भर का जो मेहनत करने का उनको जो मुआवजा मिलता है केवल 50 रुपये। और ज़रूरी नहीं है कि उनको 50 रुपये मिले, कभी कभी तो उनको पैसों के बजाय में चावल, आटा, दाल या कभी कभी सब्जी भाजी मिल जाती है। तो ये परिवार में जो 8 लोग हैं ये उनके लिए काफ़ी नहीं होता। लखा एक कच्चे मकान में रहता है, गांव के बाहर उसका कच्चा मकान है। इनके घर की जो औरतें हैं वो अपना काम, वो अपना दिन भर जो है वो लकड़ियाँ काटने में या घास काटने में या खेतों में जाकर कुछ काट कूट कर लाने, इसमें उनका समय बीत जाता है। लखा का जो पिताजी था वह टीबी पेशेंट था और इसी बीमारी के चलते वह 2 साल पहले स्वर्गवास हो गए। और लखा की माँ को भी वही बीमारी आ गई है और धीरे धीरे उसकी भी ज़िंदगी हाथ से जा रही है। गांव में स्कूल है लेकिन लखा स्कूल में कभी गया नहीं। क्यों नहीं गया? क्योंकि 10 साल की उम्र से ही वह कमाना चालू कर दिया। लखा के परिवार में भी वही कहानी है, नए कपड़े कुछ साल में एक बार, हाँ कुछ साल में, 2 साल में, 3 साल में, 4 साल में एक बार नए कपड़े खरीदते हैं। यहाँ तक का साबुन और तेल खरीदना भी इनके लिए एक प्रकार का लग्जरी हो गया है। तो हम लोग कितने खुश नसीब है कि हमारे पास सब कुछ है, हमारे परिवार वालों ने हमारे लिए सब कुछ का बंदोबस्त किया है। पापा मम्मी कितने मेहनत करते हैं लेकिन हम फिर भी, हमें जो मिलता है हम उससे संतुष्ट नहीं है और हम वेस्ट बहुत करते हैं। यहाँ देखो इनको बड़े मुश्किल से 2 वक्त का, 1 वक्त की रोटी मिलती है, बड़े मुश्किल से दिन में 2 बार खाना खाते हैं, कभी कभी तो भूखे पेट भी उनको सोना पड़ता है। और हमें जो खाना मिलता है हम नहीं खाते, हम उसमें भी नखरा दिखाते हैं। सो दीज 2 typical cases इलस्ट्रेट मैनी डायमेंशंस ऑफ पॉवर्टी। दे शो दैट पॉवर्टी मीन्स हंगर एंड लैक ऑफ शेल्टर। इट ऑल्सो इज़ अ सिचुएशन इन विच पेरेंट्स आर नॉट एबल टू सेंड द चिल्ड्रन टू स्कूल और अ सिचुएशन वेयर सिक पीपल कैन नॉट अफोर्ड ट्रीटमेंट। पॉवर्टी ऑल्सो मीन्स लैक ऑफ क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन फैसिलिटीज। इट ऑल्सो मीन्स लैक ऑफ अ रेगुलर जॉब एट अ मिनिमम डिसेंट लेवल। अबव ऑल इट मीन्स लिविंग विद अ सेंस ऑफ हेल्पलेसनेस। पुअर पीपल आर इन अ सिचुएशन इन विच दे आर इल ट्रीटेड एट ऑलमोस्ट एवरी प्लेस, इन फार्म्स, फैक्ट्रीज, गवर्नमेंट ऑफिसेज, हॉस्पिटल्स, रेलवे स्टेशंस एसेट्रा। ऑब्वियसली नोबडी वुड लाइक टू लिव इन पॉवर्टी। वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंजेस ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया हैज़ बीन टू ब्रिंग मिलियंस ऑफ इट्स पीपल आउट ऑफ एब्जेक्ट पॉवर्टी। महात्मा गांधी ऑलवेज इंसिस्टेड दैट इंडिया वुड बी ट्रूली इंडिपेंडेंट ओनली व्हेन द पुअरेस्ट ऑफ इट्स पीपल बिकम फ्री ऑफ ह्यूमन सफरिंग। तो ये जो कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि गरीबी किस प्रकार की गरीबी है,
गरीब इंसान के पास में क्या क्या साधन नहीं होते हैं। उनके पास में खाने के लिए दो वक्त की रोटी नहीं होती, सर ढकने के लिए छत नहीं होता, माता पिता अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते, बीमार लोगों को अस्पताल में ट्रीटमेंट नहीं कराया जा सकता, उनका इलाज नहीं कराया जा सकता। गरीबी का मतलब है साफ पानी उनको पीने को नहीं मिलता, जो सैनिटेशन फैसिलिटीज़ है वह नहीं मिलता, और रेगुलर जॉब्स भी नहीं मिलते, डिसेंट पेमेंट भी नहीं मिलता। जब इंसान गरीब होता है तो लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं, उसको इल्ट्रीट करते हैं, ये बेचारा मजबूर होता है। ऐसा नहीं कि इसे बात बुरी नहीं लगती, लेकिन मजबूरी में सब कुछ उसे बर्दाश्त करना पड़ता है। चाहे वो कहीं पर भी जाए, गवर्नमेंट ऑफिसेज हो वहाँ उनके साथ में बदसलूकी की जाती है, रेलवे स्टेशन पर, फैक्ट्रीज़ पर, फार्म पर, कहीं पर भी चले जाए, गरीब इंसान का लोग फ़ायदा उठाते हैं और उनसे अच्छे से बातें नहीं करते। तो इंडिया के पास में सबसे बड़ी समस्या क्या है? गरीबी। किस प्रकार से ये जो लाखों करोड़ों की संख्या में जो गरीब लोग रहते हैं उनको किस प्रकार से गरीबी से दूर हटाया जाए? गांधी जी हर वक्त कहते थे कि अगर भारत को वाकई में आज़ाद होना है तो भारत के जो निवासी है उनको ह्यूमन सफरिंग से, बीमारी जैसे बीमारी, भूखमरी, कपड़े नहीं होना, इन सब समस्याओं से उनको आज़ाद होना होगा, तभी हम कहेंगे कि भारत वाकई में आज़ाद है। पॉवर्टी एज सीन बाय सोशल साइंटिस्ट्स। सिंस पॉवर्टी हैज़ मेनी फैसेट्स, सोशल साइंटिस्ट्स लुक एट इट थ्रू अ वैरायटी ऑफ इंडिकेटर्स। यूजुअली द इंडिकेटर्स यूज रिलेट टू द लेवल्स ऑफ इनकम एंड कंजम्पशन, बट नाउ पॉवर्टी इज लुक्ड थ्रू अदर सोशल इंडिकेटर्स लाइक इलिटरेसी लेवल, लैक ऑफ जनरल रेजिस्टेंस ड्यू टू मैल न्यूट्रिशन, लैक ऑफ एक्सेस टू हेल्थ केयर, लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज, लैक ऑफ एक्सेस टू सेफ ड्रिंकिंग वाटर, सैनिटेशन एक्सेट्रा। एनालिसिस ऑफ पॉवर्टी बेस्ड ऑन सोशल एक्सक्लूजन एंड वल्नरेबिलिटी इज नाउ बिकमिंग वेरी कॉमन। क्योंकि गरीबी के कई प्रकार होते हैं, जो सोशल साइंटिस्ट होते हैं वह अलग अलग इंडिकेटर्स के थ्रू गरीबी की पढ़ाई करते हैं, यानी गरीब कौन है उनकी जानकारी उनको कैसे मिलती है, उसके अलग अलग इंडिकेटर्स होते हैं जो दर्शाते हैं कि अगर इस इंसान के पास ये नहीं है तो वह गरीब है। हाँ, पहले जो था कि लोगों के पास में कितना इनकम था, तो ये उनका इनकम और उनका कंजम्पशन, इसके आधार पर कौन अमीर है और कौन गरीब है इसके बारे में उनको जानकारी मिलती थी। लेकिन आजकल अलग अलग इंडिकेटर्स है, जैसे इलिटरेसी, लैक ऑफ जनरल असिस्टेंस, अगर वो किस प्रकार से वो बार बार बीमार पड़ रहे हैं मैल न्यूट्रिशन की वजह से, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ मिल रही है नहीं मिल रही है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है नहीं है, सेफ साफ स्वच्छ पानी है या नहीं, सैनिटेशन कंडीशन है या नहीं, ये सब आधार पर जो सोशल साइंटिस्ट होते हैं वह गरीबी रेखा के बारे में हमें बताते हैं। सोशल एक्सक्लूजन। अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट, पॉवर्टी मस्ट बी सीन इन टर्म्स ऑफ द पुअर हैविंग टू लिव ओनली इन अ पुअर सराउंडिंग विद अदर पुअर पीपल, एक्सक्लूडेड फ्रॉम एन्जॉइंग सोशल इक्वालिटी ऑफ बेटर ऑफ पीपल इन बेटर सराउंडिंग्स। सोशल एक्सक्लूजन कैन बी बोथ अ कॉज एज वेल एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ पॉवर्टी इन द यूजुअल सेंस। ब्रॉडली इट इज़ अ प्रोसेस थ्रू विच इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम फैसिलिटीज, बेनिफिट्स एंड अपॉर्चुनिटीज दैट अदर्स
that is their betters, enjoy. A typical example is the working of the caste system in India, in which people belonging to certain caste are excluded from equal opportunities. Social exclusion thus may lead to, but can cause more damage than having a very low income. तो सोशल एक्सक्लूजन क्या होता है? जो गरीब लोग होते हैं वो गरीब लोगों के साथ ही रहते हैं, ठीक है, उनके आसपास का जो लिविंग कंडीशन रहेगा जैसे वो उनकी हालत है, उनके पड़ोसियों की भी वही हालत होती है, जिस प्रकार के मकान में वह रहते हैं पड़ोस वाले भी उसी प्रकार के मकान में रहते हैं। तो जनरली सोशली इन लोगों को लोग एक्सक्लूड करते हैं, ये एक कारण भी है और एक ये परिणाम भी है गरीबी की। तो अगर हम ब्रॉडली देखेंगे तो ये ग्रुप्स है या इंडिविजुअल्स है जो ऐसे फैसिलिटीज से उनको एक्सक्लूड किया जाता है, उनको ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलता है जो कि जो उनके बेहतर हालात में जो लोग होते हैं उनको मिलता है, ठीक है। एक एग्ज़ाम्पल, इसका एक उदाहरण क्या है, हमारे यहाँ जो एक सर्टन जो कास्ट है, हमारे यहाँ कास्ट कस्टम सिस्टम बहुत चलता, तो हम देखते हैं किस प्रकार से एक पर्टिकुलर कास्ट वाले लोगों को जो भूतकाल में जो अतीत में किस प्रकार के से उनके साथ में व्यवहार हुआ करता था। आजकल शहर में तो इतना दिखाई नहीं देता, लेकिन गांव में आज भी इन समाज के लोगों को अच्छे नज़र से नहीं देखा जाता है, उनको धुतकारते हैं, उनके साथ में दुष्ट परिणाम करते हैं, उनके साथ में बुरा करते हैं और उन्हें अपना आवाज़ उठाने का मौका भी नहीं दिया जाता है। वल्नरेबिलिटी टू पॉवर्टी इज अ मेजर विच डिस्क्राइब्स द ग्रेटर प्रोबेबिलिटी ऑफ सर्टन कम्युनिटीज से मेंबर्स ऑफ अ बैकवर्ड कास्ट और इंडिविजुअल सच एज अ विडो और अ फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन ऑफ बिकमिंग और रिमेनिंग पुअर इन द कमिंग ईयर। वल्नरेबिलिटी इज डिटरमाइंड बाय द ऑप्शंस अवेलेबल टू डिफरेंट कम्युनिटीज फॉर फाइंडिंग एन ऑल्टरनेटिव लिविंग इन टर्म्स ऑफ एसेट्स, एजुकेशन, हेल्थ एंड जॉब अपॉर्चुनिटीज। फर्दर इट इज एनालाइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द ग्रेटर रिस्क दीज ग्रुप फेस एज अ टाइम ऑफ नेचुरल डिजास्टर लाइक अर्थक्वेक्स एंड सुनामीज, टेररिज्म एसेट्रा। एडिशनल एनालिसिस इज मेड ऑन द सोशल एंड इकोनॉमिक एबिलिटी टू हैंडल दीज रिस्क। इन फैक्ट वल्नरेबिलिटी डिस्क्राइब्स द ग्रेटर प्रोबेबिलिटी ऑफ बींग मोर एडवर्सली अफेक्टेड दैन अदर पीपल वेन बैड टाइम कम्स फॉर एवरीबडी, वेदर अ फ्लड और एन अर्थक्वेक और सिंपली अ फॉल इन द अवेलेबिलिटी ऑफ जॉब्स। वल्नरेबिलिटी मीन्स संभावना कि ये लोग उस कैटेगरी में आते हैं जो जिनकी संभावना है कि इनके साथ में बुरे वक्त पर और बुरा हो सकता है। तो अगर हम इस प्रकार से देखें कि जो पॉवर्टी, जो गरीबी जो है, तो गरीब कौन से लोग अधिकतर आपको गरीब मिलते हैं, तो हम अधिकांश पाएंगे कि जो गरीब लोग हैं वो एक पर्टिकुलर बैकवर्ड कास्ट के समाज, ऐसा माना जाता है कि वो बैकवर्ड कास्ट है, ऐसे बैकवर्ड समाज को बिलोंग करते हैं, या वो ऐसे प्रकार के इंडिविजुअल होते हैं जो कि विधवा हो गए हैं या फिजिकली वो हैंडीकैप्ड है। तो इनके चांसेस ये है कि आने वाले समय में इनकी आर्थिक स्थिति सुधरने वाली नहीं है, ये गरीब है और गरीब ही रहेंगे क्योंकि इनके पास कोई ऑप्शंस अवेलेबल ही नहीं है, इनके पास कोई अल्टरनेटिव ही नहीं है, इनके पास ना एसेट्स है, ना एजुकेशन है, ना हेल्थ है, ना जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है। तो ऐसे एनालाइज किया गया है कि जो जब बड़ा जो रिस्क होता है, अगर नेचुरल कैलमिटीज़ भी अगर आती है, अर्थक्वेक अगर आता है, तो इनके घर मकान ज़्यादा गिरते हैं, कच्चे मकान में रहते हैं, कोई बीमारी आई
तो इनके पास हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं होती। बाढ़ आया तो जनरली नदी नाले के पास में जहाँ पर ख़तरा है वहाँ पर ये जो अपना झुग्गा झोपड़ी बनाते हैं। तो ये लोग जो है जो गरीब रेखा के नीचे रहते हैं वही लोग अधिकांश वल्नरेबल है कि उनके साथ में बुराई में और भी बुरा हो जाएगा। आज हम इतना ही पढ़ते हैं, अगले क्लास में हम पॉवर्टी लाइन के बारे में जानकारी लेने की कोशिश करेंगे।